दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि मैं एक नई वीडियो लेके आया, नई वीडियो क्या पुरानी है, लेकिन ये एक नया गीज़र है दोस्तों। रैपिड जेट मॉडल है क्रॉम्पटन ग्रीस का। अब हम जो है इसकी कॉइल चले गया, यानी एलिमेंट चले गया इसका। 3000 वाट का इंस्टेंट गीज़र का एलिमेंट है, जो कि हम आपको फुल वीडियो, यानी हम पूरी कैसा इंस्टॉलेशन, यानी एलिमेंट जो है कैसा इंस्टॉलेशन करेंगे, हम वो तरीके जो है आपको अच्छे से बताएंगे, ठीक है। तो कि आप जो है मेरे वीडियो पे बने रहिए दोस्तों, पूरी वीडियो एंड तक देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। और जो है आप अपने तरीके से जो भी काम कर सकते हैं ये वीडियो देख के, ठीक है। आगे आगे जो है देखते जाइए। और मेरे यूट्यूब चैनल पर जितने भी वीडियोस आ रहे हैं ना दोस्तों, सब जो है चेकआउट करिए। हम जो है अब यहाँ से अलग अलग वीडियो डालने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब आप जो है वीडियो को जो है एंड तक देखिए।
₹700 का लिंक है आवाज ना इस वीडियो में ना बस वीडियो का कोई वीडियो नहीं ऐसा वीडियो खाली बनाओ ये लगा रहे हैं मामले को ये हम लगा रहे हैं कोई और हां बस फिर वो गद्दा हटा तो मतलब कोई देखे बस लगे कि दिन जा कहां कल का पुनिया बनाना है नहीं होता चलो ये अब घर से आया ये अभी कहां नहीं होगा सभी काम पूरा होने पेट्रोल पंप में कहते हैं मुझे इंजेक्शन दे देते हैं कांच के वो रहते बड़े ऐसे पतले लेकिन किसी उसको कहते हैं भाप दे के डब्बे में भरना लगा ऐसा तो वो काम करते स्कूल जाना इनका काम करके फिर पैसे देते तो कल यूट्यूब से लगा पैसे लगते क्या बोले तो आज से देते बोलते पैसे तो आज छुट्टी है कारखाना साफ करने देते आज छुट्टी है जाना है एक बोल के कराते काम करना है फंसा देने कहीं जान बच्चों ऐसे बच्चों को पकड़ते लोग अकल है बोल के नजर आया तो नहीं देख के आओगे अपने को जाके से खाना पानी का सामान क्या गंदा हो गया तुम्हें लोग जाके देना और हो गया 1000 सुना 2000 पड़ेगा तो गैस ही ना 905 तुम आते ना अगले महीने में आते ना अगर मैं ना तो मैं 1000 रुपए दे दे मगर मेरे को पैसे दे दो 2000 रुपए तो खाली 11,000 देना तो तुम 1000 रुपए दिए तो पूरी का सामान बनाना है तब पूरी बनाना है ना तेल काफी घी दूध मैदा रवा कोपरा तो है मेरा बादाम कोपरा तो मैंने समझ ला के दी काजू बादाम लाना है फिर दूध होना है 2000 रुपए मिलेगी तो हां देखो ना तो जल्दी आ हां 950 का पैकेट लेकर नहीं नहीं तो आप उसको मैंने कहा कि ये कौन बोले चला भाई चाबी खोले ऐसे नहीं सर 2 दिन से जो वैसे भी बाबू 50 का पेंगल आके जो उसको वो 700 बोल के पेंगल नहीं देना चलो बता अभी 100 रुपए तो देगा ना तो नहीं 100 रुपए मैं दे देता हूं मैं 100 रुपए दे तो मैं एक से मंगाई मैं बोले हां ऑनलाइन भी नहीं है क्या हां मामी एक स्कूल है ये देखो इसका वो पानी का गरम हो गया जा चाय पकड़ ले
हाँ तो दोस्तों आप जो है इस वीडियो में आपको कितना पता चला देखें दोस्तों, आप जो है इस वीडियो देखकर जो है अच्छे से आप इंस्टॉलेशन कर लेंगे एलिमेंट इस इंस्टेंट गीज़र में, ठीक है ना। और जो है हम आपको आगे चल के नए नए कंटेंट भी लेंगे, ताकि गीज़र ही बोल के नहीं, हम दूसरे इलेक्ट्रिशियंस के भी जो है वर्क आपको बताएंगे। मैं ज़रा बहुत बिज़ी हूँ, ठीक है ना, और भी नए वीडियोस के लिए बहुत टाइम लग रहा है दोस्तों, थोड़ा बहुत बिज़ी हूँ मैं इस वजह से। अभी जो है आगे से जो है आपको कंटिन्यू वीडियोस आएंगे, ठीक है, नए नए वीडियोस आएंगे नए नए कंटेंट के साथ। और जो है हम इसमें जो है एलिमेंट फिट कर दिए क्रॉम्पटन का, और जो है रैपिड जेट मॉडल है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी का गीज़र है दोस्तों रैपिड जेट क्रॉम्पटन में। 3000 वाट का इंस्टेंट गीज़र, देखें बहुत भी गर्म हो चुका पानी और अच्छे से फिट हो गया, और जो है वाटर भी लीकेज नहीं हुआ। अब हम ऑन भी कर दिए, देखें अच्छे से फिट हो गया, ठीक है दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया MAR इन्फोटेक में। आप जो है इस वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए, और जो है कमेंट में बताइए कि कैसा लगा वीडियो।